लोग नमस्ते झरना में एंट्री कर चुके हैं। हम टिकट टिकट दिखाओ भाई, टिकट दिखाओ भाई को। टिकट यहाँ है। देखो पहले बैक प्लेस दिखाओ, बैक प्लेस दिखाओ। देखो कितना तगड़ा है वैसे भाई साहब। देखो नमस्ते झरना है ये, और टिकट हटा गया है, पता नहीं भगाया है क्या करेगा। टिकट मेरे पास भी नहीं है। कहाँ टिकट भाई? चलो आगे। अरे हाँ, अरे मुनीर साहब, मुनीर साहब, हाँ हाफिज जी, यहाँ देखिए। हाँ, यहाँ गया ये। मैं नहीं चावटी नहीं।